नमस्कार, मैं माफी चाहता हूं, मैं हिंदी में बोलना चाहूंगा, मैं हिंदी में सोचता हूं और अगर बीच में मेरे अंग्रेजी निकल जाए तो आपकी किस्मत अच्छी है। मैं बहुत कुछ सोच के आया था, मैं ये बोलूंगा, आई विल नॉट मेक इट पर्सनल, आई विल नॉट मेक इट एंटी बीजेपी, आई विल नॉट मेक ए लिस्ट ऑफ पीपल व्हाट ऑल हैज गॉन रॉन्ग बाय द अदर, बट आई एम शॉक्ड एंड अशेम्ड एंड सैडन्ड बाय व्हाट यू सेड मिस्टर गांगुली बींग ए जज। इट्स सो सैड दैट यू आर कॉलिंग द वर्डिक्ट ऑफ सुप्रीम कोर्ट वॉज रॉन्ग। It's so sad that you have to say that. It's a matter of complete disgrace that you were hounded by the press and you were intolerant of them when there was a case against you. And today, you talk about that what happened in JNU was right? Very sorry, sir. Let me ask you one question. We are totally forgetting and we are making a hero out of one guy who was participant in the night of 9th February. And what were the naras that were going on over there? Gusse mein angrezi nikal aayi, sorry. Kya nare ho rahe the wahan par? Bharat ki barbadi. Wahan kya nare ho rahe the? Afzal Guru, hum sharminda hain, tere qatil zinda hain. Kaun the uske qatil? Supreme Court ke judges uske qatil the kya? Ki Bharat tere tukde honge, inshallah, inshallah. Ye baat thi. Instead of condemning it, you are saying that Supreme Court was wrong and that the Afzal Guru's judgment was wrong. It's absolutely unpardonable, Your Honor. No, you can't speak in between, sir. Let me finish. I'm sorry. It's my time. You are talking about, Surjewala ji, you talked about full list of, you have prepared a list of what BJP spoke about. You forgot that 84 emergency was declared by Indira Gandhi, your leader, sir. That was the biggest intolerance in the country ever. All those people were jailed who spoke about against the people who were innocent, people who were journalists, people who were talking about anything. There were whisper campaigns. They were all put behind bars, including my grandfather. You are talking about one by one. You totally forgot, unfortunately, you know what I think, who is the most tolerant people in this country is Congress. They're tolerating a person who they want to project as a prime minister of this country. And can't even say to each other that we are wrong. We are so sorry, this is our prime ministerial candidate. Means they must be talking to each other, kya karein, phas gaye, kahan phas gaye, hum log bhai. That is the tolerance that you have shown. But show that tolerance once in parliament and let the parliament function, sir. If you can tolerate that person, then you can tolerate anything in the world. You know, this is ridiculous. We have, when I was, aap mein se kisi ne bhi tolerance word ko pichle 8 mahino se pehle suna tha ya intolerance ko? नहीं सुना था। ये मार्केट किया गया है, क्योंकि ये हार जो शिकस्त हुई है इतनी बुरी तरह से ऑपोजिशन वालों की, उस शिकस्त का बदला लिया जा रहा है। कैसे लें बदला? प्राइम मिनिस्टर पूरी मेजोरिटी से जीता है, 282 सीटें आई हैं, एक चाय वाला प्राइम मिनिस्टर बन गया। कैसे बन गया? हम तो गुलाम हैं, हम तो गुलामी की आदत है हमें, अंग्रेजों से, मुगलों से, और अब बाहर के कुछ लोगों से, हमें गुलामी की आदत है। ये कैसे बन गया प्राइम मिनिस्टर भाई? प्राइम मिनिस्टर ने पिछले 2 साल से या 2.5 साल से आज तक छुट्टी नहीं ली है। आई एम नॉट एडवोकेटिंग हिम, आई एम जस्ट स्पीकिंग ऑन बिहाफ ऑफ एज अ सिटीजन ऑफ दिस कंट्री। पीपल से दैट यू आर टॉकिंग अबाउट मिस्टर प्रमोदी बिकॉज योर वाइफ इज अ बीजेपी। आई एम मैरिड टू किरण फॉर द लास्ट 30 ईयर्स। आई डोंट हैव टू प्रूव माई लॉयल्टी टू हर बाय बींग टॉकिंग ऑन बिहाफ ऑफ बीजेपी। आपसे बर्दाश्त नहीं होता है कि हमारा प्राइम मिनिस्टर विदेश में जाकर, आपने बर्दाश्त किया 10 साल एक ऐसे प्राइम मिनिस्टर को जो चुप रहा? 10 साल आपने एक ऐसे प्राइम मिनिस्टर को बर्दाश्त किया सरकार? और हमारा प्राइम मिनिस्टर जो है आज बाहर के मुल्कों में जाकर, जब मैं बाहर कहता हूं क्या बात है, आपका प्राइम मिनिस्टर बहुत डायनेमिक है, नॉट बिकॉज ही स्पीक्स वेल, बिकॉज ही टॉक्स अबाउट द आइडिया ऑफ इंडिया।
He has not taken a single holiday. And his Diwali is always spent in Kashmir. He's the only prime minister who has visited Kashmir thrice on a Diwali day. Ye aapse bardasht nahi hota hai. So let's coin a word. Let's try and sort of get our think tank together. What should we do? We can't, because भ्रष्टाचार की बात ही नहीं हो रही है. पिछले 2 साल से भ्रष्टाचार की कोई बात हुई है क्या? और पिछले 10 साल से सिर्फ भ्रष्टाचार की बात हुई. 2G, 3G, ये जी, वो जी, ओ जी, यही बातें होती नहीं. अब भ्रष्टाचार की बात नहीं हो रही है तो क्या करें? कैसे कोई ऐसा वर्ड निकालें और पूरी दुनिया में फैला दें? वी गॉट द वर्ड. लेट्स से दैट ही इज इनटॉलरेंट. फैलाओ इसको, फैलाओ इसको, फैलाओ इसको. टॉलरेंट, इनटॉलरेंट, सो मच सो दैट दादा हैज टू टॉक अबाउट इनटॉलरेंस इन दिस कोलकाता क्लब. दिस इज अ नो डिबेट सर. पीपल आर टॉलरेंट. यू नो हु आर टॉकिंग अबाउट इनटॉलरेंस? द इंटेलेक्चुअल्स, द रिच, द फेमस, हु ट्रेवल विद 20 बॉडीगार्ड्स एंड टॉक अबाउट इनटॉलरेंस. इफ यू आस्क अबाउट अ मैन ऑन द स्ट्रीट, भैया इनटॉलरेंस और क्या इनटॉलरेंस, क्या इन क्या इन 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 टॉन इन टॉन इनटॉलरेंस, उससे भी डिफिकल्ट वर्ड है असहिष्णुता. भैया हमारे को 2 वक्त की रोटी मिल जाए वही बड़ी बड़ी बात है, मुझे नहीं बात करनी है इनटॉलरेंस, मैं तो काम करता हूं अपना. तो जो 5-स्टार होटल्स में जो वो कल्चर है, जो डायमंड के स्टड्स पहनते हैं, मैं उनको आई डोंट होल्ड दैट अगेंस्ट देम. वो लोग बैठ के शैंपेन का गिलास सिप करते हुए बात करते हैं, इंडिया हैज बिकम सच एन इनटॉलरेंट कंट्री. अरे आप हिंदुस्तान में बात कर रहे हो, कलकत्ता में बात कर रहे हो या अमेरिका में बात कर रहे हो? We have a presidential candidate in America who says that Muslims should be thrown out of this country. That is frightening. That is intolerance. If you heard the speech of the Prime Minister recently, he said, parties aati rahengi, parties jaati rahengi, lekin desh jo hai wo bahut important hai. Desh ki baat karte hain hamare Prime Minister. Aur aapne usko bahar ka aadmi bana rakha hai. Sir, wo aapke bhi Prime Minister hain aur chunkar aaye hain. आपसे भीख मांग के नहीं बोलेंगे मुझे प्राइम मिनिस्टर बना दो. उन लोगों ने जो कैंपेन किया था, जिन लोगों ने, कि प्राइम मिनिस्टर को, नरेंद्र मोदी साहब को वीजा अमेरिका का नहीं मिलना चाहिए, उन सबको असहिष्णुता नजर आ रही है. बिकॉज वो तो बन गए प्राइम मिनिस्टर और उनको वीजा क्या, उनको अमेरिका ने हाथों हाथ लिया, रेड कार्पेट बिछाया, वो गले लगाते हैं ओबामा साहब को. उसमें भी तकलीफ, मुझ पर भी तकलीफ. तो जो भी उसके फेवर में बोले, लेट अस कॉल हिम, लेट अस मेक हिम इनक्रेडिबल, लेट अस मेक हिम दैट, उसकी क्रेडिबिलिटी को खत्म कर दो. अनुपम खेर मार्च निकालते हैं स्वतंत्रता के लिए, हिंदुस्तान के बारे में मार्च निकालते, बोल दो ये तो चमचा है. अनुपम खेर को पद्म भूषण मिलता है, बोलता है इसलिए मिलता है क्योंकि चमचा है. बड़े बड़े लेख लिखे जा रहे हैं, आई नेवर थॉट आई वाज सो इंपॉर्टेंट अ पर्सन. एडिटोरियल लिखे जा रहे हैं. सर, टू यू सर, आप बोलते हैं एंटी नेशनल, 46 साल के आदमी को आप यूथ आइकॉन बोलते हैं? नहीं सर. जिस दिन राहुल गांधी साहब, मैं चाह रहा था नाम ना लूं लेकिन नाम लेना जरूरी है, जिस दिन राहुल गांधी साहब नरेंद्र मोदी के 1/10 भी होंगे, मेरा वोट उनको जाएगा. 5 साल तो दीजिए, काम तो करने दीजिए देश के लिए. 5 साल के बाद निकाल दीजिए बाहर. 5 साल के बाद कही हमको ऐसी इंटॉलरेंट सरकार नहीं चाहिए, नहीं चाहिए हमें ऐसी सरकार, निकल जाएंगे. 5 साल काम तो करने दीजिए. आप ये क्या बीड़ा उठा रखा आपने सिर पर, हम तो मैं प्रूफ करके रखेंगे यहां के नेता ने ऐसा. अरे सर, आपके एमपी ने बोला था किसी दूसरे एमपी को देखकर, श्री दिग्विजय सिंह ने, कि क्या टंच माल है. इससे ज्यादा घटिया बात क्या हो सकती है? मैं वो प्रिपेयर करके नहीं आया हूं लिस्ट कि आपके लोगों ने क्या क्या बोला है. आई एम नॉट डिफेंडिंग दम, जिन्होंने बोला उनको ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, उनको अंदर कर देना चाहिए जिन्होंने इस तरह की बदतमीजी की है. हैं कुछ ऐसे लोग पार्टी में जो बकवास करते हैं, चाहे वो साध्वी हैं, चाहे वो और कोई ना योगी हैं, उनको अंदर कर देना चाहिए, उनको डांटना चाहिए और उनको निकाल देना चाहिए. मगर आप पूरे देश के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं ये बोल के कि हमारे देश में बहुत इंटॉलरेंस है. इंटॉलरेंस है क्या? इंटॉलरेंस, ये देखिए टॉलरेंस, ये लोगों को ये है टॉलरेंस कि आप सबकी बात सुन रहे हैं और किसी ने हूट नहीं किया जस्टिस गांगुली आपको. दिस इज कॉल्ड टॉलरेंस. I have seen you on television, sir. When the camera was going onto your face, how you were getting intolerant about camera. Don't do that. So my friends, this is a great country. Let's tolerate the intolerance of these people. Thank you very much.